हेलो दोस्तों, सभी को मेरा नमस्ते। इस चैनल पर आपका स्वागत है जहां हम कहानियों के जरिए इंग्लिश सीखते हैं। आज की कहानी प्यार, दर्द और माफ़ी से भरी हुई है। कहानी का नाम है मेरे पति ने मेरी बहन को चुना। तो आइए इस इमोशनल सफ़र की शुरुआत करते हैं। माय नेम इज अनन्या। मेरा नाम अनन्या है। आई वॉज बॉर्न इन ए स्मॉल टाउन फुल ऑफ ड्रीम्स। मैं एक छोटे से शहर में पैदा हुई जहां बहुत सारे सपने थे। सिंस चाइल्डहुड आई बिलीव्ड दैट लव इज द मोस्ट ब्यूटीफुल फीलिंग इन द वर्ल्ड। बचपन से मेरा मानना था कि प्यार दुनिया की सबसे खूबसूरत भावना है। वन डे आई मेट आरव एट ए चैरिटी इवेंट। एक दिन मेरी मुलाकात आरव से एक सामाजिक कार्यक्रम में हुई। ही वॉज ए डॉक्टर एंड आई वॉज ए टीचर। वह एक डॉक्टर था और मैं एक अध्यापिका। फ्रॉम दैट डे समथिंग स्पेशल स्टार्टेड बिटवीन अस। उस दिन से हमारे बीच कुछ खास शुरू हो गया। वी यूज टू टॉक फॉर आवर्स एंड शेयर आवर ड्रीम्स। हम घंटों बातें करते और अपने सपने साझे करते थे। आफ्टर 2 years ऑफ लव वी गॉट मैरिड। 2 साल के प्यार के बाद हमारी शादी हो गई। इट वॉज ए सिंपल वेडिंग बट फुल ऑफ इमोशंस। वो एक साधारण शादी थी लेकिन भावनाओं से भरी हुई। ए फ्यू मंथ्स लेटर माई यंगर सिस्टर मीरा केम टू लिव विथ अस। कुछ महीनों बाद मेरी छोटी बहन मीरा हमारे साथ रहने आई। शी वॉज चीयरफुल, ब्यूटीफुल एंड फुल ऑफ लाइफ। वो बहुत खुश मिजाज, खूबसूरत और जिंदा दिल थी। आरव ट्रीटेड हर लाइक ए सिस्टर एट फर्स्ट। शुरुआत में आरव उसे एक बहन की तरह मानता था। बट स्लोली आई स्टार्टेड फीलिंग समथिंग स्ट्रेंज। लेकिन धीरे धीरे मुझे कुछ अजीब महसूस होने लगा। ही स्माइल्ड मोर व्हेन शी वॉज अराउंड। वो जब मीरा पास होती तो ज्यादा मुस्कुराता। दे लाफ्ड टुगेदर इवन ऑन स्मॉल जोक्स। वो दोनों छोटी छोटी बातों पर साथ हंसते। I trusted them, but my heart was restless. मैं उन पर भरोसा करती थी पर मेरा दिल बेचैन था। One night I saw them sitting in the garden, holding hands. एक रात मैंने उन्हें बगीचे में बैठा देखा। वे हाथ पकड़कर बैठे थे। My heart broke into 1,000 pieces. मेरा दिल 1000 टुकड़ों में टूट गया। I didn't scream. I just walked away silently. मैंने कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप वहां से चली गई। नेक्स्ट मॉर्निंग I asked आरव about it. अगली सुबह मैंने आरव से इसके बारे में पूछा। He was silent for a long time and then said, I love मीरा। वो बहुत देर तक चुप रहा, फिर बोला, मुझे मीरा से प्यार है। Tears filled my eyes, but I smiled faintly. मेरी आंखों में आंसू आ गए पर मैंने हल्की सी मुस्कान दी। I said, You promised to love me forever. मैंने कहा, तुमने मुझसे हमेशा प्यार करने का वादा किया था। He said softly, Love cannot be forced. वो बोला, प्यार जबरदस्ती नहीं किया जा सकता। I packed my bags and left the house. मैंने अपना सामान उठाया और घर छोड़ दिया। It was raining, like the sky was crying with me. बारिश हो रही थी जैसे आसमान भी मेरे साथ रो रहा हो। 5 years passed. 5 साल बीत गए। I started teaching again and learned to smile without pain. मैंने फिर से पढ़ाना शुरू किया और दर्द के बिना मुस्कुराना सीख लिया। One day I was invited to a hospital event. एक दिन मुझे अस्पताल के एक कार्यक्रम में बुलाया गया। When I entered, I saw आरव there. जैसे ही मैं अंदर गई मैंने आरव को वहां देखा। He looked older and tired. वो थोड़ा बूढ़ा और थका हुआ लग रहा था। After the event, he came to me and said, How are you, अनन्या? कार्यक्रम के बाद वो मेरे पास आया और बोला, कैसी हो अनन्या? I said, I am fine, आरव।
लाइफ हैज मूव्ड ऑन। मैंने कहा मैं ठीक हूँ आरव, जिंदगी आगे बढ़ गई है। ही टोल्ड मी दैट मीरा हैड पास्ड अवे 2 years ago। उसने बताया कि मीरा का 2 साल पहले निधन हो गया। He said, I lost her and with her I lost myself। वो बोला मैंने उसे खो दिया और उसके साथ खुद को भी खो दिया। I felt pain but no anger। मुझे दुख हुआ पर गुस्सा नहीं। He whispered, You were always my peace। You were always my peace। वो फुसफुसाया, तुम हमेशा मेरी शांति थी। I said, And you were my lesson। मैंने कहा और तुम मेरा सबक थे। We smiled with tears in our eyes। हम दोनों मुस्कुराए, आंखों में आंसू थे। Years later, I adopted a little girl and named her मीरा। सालों बाद मैंने एक छोटी बच्ची को गोद लिया और उसका नाम मीरा रखा। Now, when she laughs, I feel peace again। अब जब वो हंसती है मुझे फिर से सुकून मिलता है। Maybe love never dies, it just changes its place। शायद प्यार कभी नहीं मरता, बस अपनी जगह बदल लेता है। Love is not always about staying together। प्यार हमेशा साथ रहने का नाम नहीं होता। Sometimes love means letting go। कभी कभी प्यार का मतलब किसी को आजाद करना होता है। तो दोस्तों, कभी कभी प्यार का मतलब साथ रहना नहीं बल्कि शांति और माफी के साथ छोड़ देना होता है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि और भी ऐसी इंग्लिश सीखने वाली कहानियां आप तक पहुंचती रहे। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।